नवादा जिले में 2 दिन की लगातार बारिश होने से सभी नाले और पोखर जाम हो गए। इसको लेकर नवादा जिलाधिकारी यशपाल मीणा ने सभी भिन्न भिन्न नाले का निरीक्षण नवादा शहर से लेकर एकौना बाजार होते हुए रामनगर सिविल कोर्ट के पीछे व अन्य जगह पर जिलाधिकारी ने खुद निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान एक ग्रामीण से उन्होंने उनकी समस्या के बारे में जानकारी ली और आपको इंदिरा आवास शौचालय जन वितरण प्रणाली के अनाज मिलता है या नहीं, इन सभी बातों का उन्होंने जनता से और ग्रामीणों से बारी बारी से जानकारी ली। ग्रामीणों ने बताया कि हमारे घर में इंदिरा आवास शौचालय अनाज सरकार के द्वारा मिला है और जिलाधिकारी ने ग्रामीणों को बताया कि कोरोना वायरस से भी आप लोगों को बचना है, साफ सफाई पर ध्यान देना और अपने बच्चों को 31 मार्च तक स्कूल नहीं भेजना है। नवादा से जिला ब्यूरो सनोज कुमार संगम के साथ गुड्डू सिंह की राशन कार्ड वगैरह है? राशन कार्ड है? कौन वाला? पीला वाला? राशन कार्ड तो सूची पर मिलता है। सूची पर मिलता है, मैंने ये नहीं मिला कि क्या बोलता है, कार्ड तो नहीं मिला है, सूची पर मिलता है। काफी नहीं मिला है। केरोसिन मिलता है? हाँ, तो राशन तेल अनाज मिलता है। यूज करते हैं, बेच लेते हैं? है सर, खाने तो जुटता नहीं सर, बेचेंगे क्या हम लोग सर? मजदूरी करते हैं? हाँ सर, कहाँ पर? किसी को जो कोई भी कहता है उसी को काम करने जाते हैं। बच्चा है सर, दोनों बच्चा मेरा। पढ़ाई जाता है? हाँ जाता है। कहाँ जाता है बाबू? ट्यूशन जाता है, सरकारी स्कूल है सामने। अभी खुल रहा है सरकारी?